क्या आपको पता है कि गिरगिट एक ऐसा रहस्यमयी जीव है जो प्रकृति की रचनाओं में से एक है। गिरगिट की सबसे खास बात है इसकी रंग बदलने की क्षमता। लोग सोचते हैं कि ये सिर्फ खतरे से बचने के लिए रंग बदलता है। दरअसल गिरगिट अपने मूड और तापमान और आसपास के वातावरण के हिसाब से रंग बदलता है। इसके अलावा गिरगिट की आंखें भी बेहद खास होती हैं, क्योंकि ये 360 डिग्री तक घूम सकती हैं, जिससे ये बिना गर्दन घुमाए चारों ओर देख सकता है। एक आंख आगे देखती है तो दूसरी पीछे। ये शिकार और सुरक्षा दोनों के लिए जरूरी है।